السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. میں آج کے اس پروگرام کے آغاز میں سب سے پہلے اللہ رب العزت والجلال کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو اس کے اسماء و صفات کے بارے میں، اس کی شان جل جلالہ کے بارے میں کچھ جاننے اور اس سیکھنے کا ایک عظیم موقع عنایت فرمایا، اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے عظیم ذات کا علم عطا فرمائے اور اس کے ذریعے ہمیں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اخلاص عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو قیامت کے دن جنت میں اس کا دیدار نصیب فرمائے. پھر اس کے بعد میں جدہ کے دعویٰ سینٹر مرکز السلامہ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، خصوصاً شیخ محترم مولانا عنایت اللہ رحمہ مدنی حفظہ اللہ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور سارے ذمہ داروں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو ماشاءاللہ ایسے زوم کے ذریعے ایسے بہترین پروگراموں کی ترتیب دیتے ہیں اور افادہ عامہ کی غرض سے لوگوں تک اللہ تعالیٰ کے دین کی باتوں کو پہنچاتے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کی محنتوں کو قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان نشستوں کو ہمارے لیے قیامت کے دن حجت بنائے. آمین ارحم الراحمین. آج کا جو موضوع ہے بہت ہی نہایت ہی اہم موضوع ہے. یہ موضوع اگر ہم غور کریں، ہماری دنیا اور آخرت کی ساری کامیابیوں کا سہرا اسی موضوع پر جاتا ہے. اس موضوع کے بغیر انسان اچھے اور برے کی تمیز نہیں کر سکتا. آپ دیکھیں گے کہ اسماء حسنہ، اللہ تعالی کے نیک نام، اس کے بلند صفات کے بارے میں جاننا کیوں ضروری ہے. آج ہم سب اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، آخرت پر ایمان رکھتے ہیں، ہمارے پاس شروع ہی سے ہم نے ایمان کے 6 ارکان اپنے دل میں بسائے رکھا ہے، لیکن اس کے اثرات ہمارے عمل میں کیوں نہیں پائے جاتے؟ کیوں ہمارے دلوں میں نماز میں وہ کیفیت نہیں آتی ہے جس کا مطالبہ اللہ کی طرف سے ہوا ہے اور جو ہمارے سلف صالحین کی ایک عظیم صفت اور ان کی شان رہی ہے؟ کیوں ہم یہ سب جاننے کے باوجود، اللہ تعالیٰ کی شریعت کا علم رکھنے کے باوجود، ہمارے اندر وہ زہد و تقویٰ کی کیفیت ہماری زندگی میں کیوں پیدا نہیں ہو رہی؟ ان سارے سوالوں کا جواب یہی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بارے میں جیسا ہمیں جاننا چاہیے وہ علم ہمارے پاس نہیں. علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، من عرف اللہ بأسمائه وصفاته وأفعاله أحبه لا محالة. ذرا غور کریں محترم ناظرین کرام، اللہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں فرماتے ہیں کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کو اس کے اسماء اور صفات اور اس کے افعال
के जरिए पहचानेगा, अल्लाह के नामों के जरिए अल्लाह को पहचानेगा, अल्लाह की सिफात के जरिए अल्लाह को पहचानेगा, अल्लाह ताला जो कुछ करता है उसके जरिए अल्लाह को पहचानेगा, इसका नतीजा ये होगा कि वो जरूर अल्लाह ताला से मोहब्बत करेगा। क्यों? अल्लाह ताला की वो अजीम जात, अल्लाह ताला की वो अजीम सिफात, अल्लाह ताला के बारे में जरा गौर करें, इंसान और खालिक में जो फर्क है वो ये है कि इंसान पैदा होने से कुछ नहीं था, पैदा होने से पहले कुछ नहीं था, पैदा होता है उसका नाम दिया जाता है, बढ़ता है, तालीम और तरबियत और उसके जब जी काम होते हैं तो उसके बाद उसको नाम दिया जाता है, उसको लकब दिया जाता है, उसके बारे में बताया जाता है कि ये फलां शख्स है, ये फलां डॉक्टर है, ये फलां इंजीनियर है। ये सब कब? सब होने के बाद, सब जानने के बाद, करने के बाद इंसान को जो लकब मिलता है, जो नाम दिया जाता है, उसके बारे में जो सिफतें बताई जाती हैं, ये सब के सब उसके करने के बाद होता है। लेकिन खालिक अल्लाह ताला के बारे में जान लीजिए कि अल्लाह ताला का नाम पहले है और उसी नामों के नतीजे में उसके अफाल होते हैं। चूंकि अल्लाह ताला पहले से खालिक है, अल खालिक वो पैदा करता है, चूंकि अल्लाह ताला पहले से अर रज़ाक है, कब? जब दुनिया में कोई नहीं था, ये सारे मखलूकात नहीं थे, तब से वो अर रज़ाक है। अल्लाह ताला की शान, उसकी सिफात, पहले से वो रज़ाक है, लिहाजा अल्लाह ताला चूंकि वो अर रज़ाक है, वो रिज़्क दे रहा है, चूंकि वो किसी पर जुल्म नहीं करता है, उसकी शान है कि बड़ा रहम करने वाला है, किसी पर जुल्म नहीं करता है, इसलिए अल्लाह ताला सारे मखलूकात के साथ इंसाफ करता है, वो रहम करता है, वो रहमान है, वो रहीम है। कहने का मतलब यह है कि अल्लाह ताला और बंदे में, मखलूकात में फर्क यह है कि मखलूकात को नाम और जो सिफत मिलती है उसके पैदा और उसके करने के बाद, पहले से नहीं। खालिक अल्लाह ताला रब्बुल इज्जत वल जलाल को उसका नाम पहले है और उसके नाम के नतीजे में उसके सारे काम होते हैं। अल्लाह ताला की शान और उसकी मारिफत के बारे में मैं एक वाकया जिक्र करता हूं कि अल्लाह ताला के बारे में इंसान का जितना इल्म होगा उतना ही अल्लाह ताला के बारे में उसके दिल में खौफ होगा। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु का जमाना है, एक शख्स उनके यहां मेहमान होता है। चंद दिनों के बाद अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु उसको याल इब्न मुनिया, एक फौज के कमांडर, उनके साथ उसके उनके फौज में उसको भेजते हैं। जाता है, चंद दिनों के बाद वापस आता है कि उसका हाथ कटा हुआ होता है, एक हाथ उसका कटा हुआ होता है। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं, क्या हुआ तुझे? कहने लगता है कि अय अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खलीफा, खलीफत रसूलिल्लाह, मेरे साथ जुल्म किया गया, मुझ पर चोरी की तोहमत लगाई गई और उस तोहमत की बिना पर मुझे मेरा हाथ काटा गया। वो बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के घर में ये मेहमान था वापस आने के बावजूद बाद भी, और वो बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु देखते थे कि रातों में तहज्जुद की नमाज पढ़ रहा है, रातों में तहज्जुद की नमाज पढ़ रहा है। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु दिल में कहने लगे, अरे ये शख्स, ये इतना तहज्जुद गुजार, ये चुराया होगा, जिसने इसका हाथ काटा है पता नहीं अल्लाह ताला की जो है कितनी अमानतों को चुराता होगा। इस तरीके से अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु अपने दिल में कहते थे।
इतने में यह वक्र सिद्दीक रज़ी अल्लाह उनके घर मेहमान था। क्या होता है कि उनकी बेटी अस्मा बिन्त अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा की उनकी उनका एक जेवर चोरी हो जाता है। तलाश करते हैं, घर में नहीं मिलता है, काफी तलाश करते हैं, और जब तलाश करते हैं तो ये मेहमान कहता है, दुआ करता है, कहता है, ऐ अल्लाह, इस नेक और साले खानदान के घर में जिसने चुराया है, ऐ अल्लाह, ऐसे चोर को तू सजा दे, उसकी चोरी को तू पकड़ा और उसकी तू सजा दे, ऐ अल्लाह। इस तरीके से जो है बद्दुआ करता है। ये हालत ही तलाश कर रहे थे, इतने में मदीने के मार्केट में एक सुनार के पास वो जेवर मिलता है। सुनार से जब पूछा गया कि ये जेवर तुम्हें कहां से मिला, तो उसने कहा कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के घर जो मेहमान है उसने हमें लाकर बेचा है। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को पता चलता है तो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु रोने लगते हैं, कहते हैं कि वल्लाही लगिरतुहु बिल्लाही अअज़म इंदी मिन सरिखतिह, अल्लाह की कसम, अल्लाह के बारे में ये धोखे में जो था, अल्लाह के बारे में जो धोखे में था, ये समझ रहा था कि बद्दुआ करते करते अल्लाह ताला मेरी दुआ कबूल नहीं करेगा और ये पकड़ा नहीं जाएगा, अपने आप पर बद्दुआ कर रहा था जी, नऊज़ बिल्लाह। अबू बकर सिद्दीक कहते हैं कि लदुआहु अला नफ्सिही व गिरतुहु बिल्लाही अअज़म इंदी मिन सरिखतिह, अपने आप पर बद्दुआ जो कर रहा था और अल्लाह ताला के साथ जो कम इल्म था, ये धोखे में था, ये सबसे ज्यादा मेरे पास ये चोरी से बढ़कर खतरनाक गुनाह है। और कहते हैं वही हक इन्नका लकलीलुल इल्म बिल्लाह, उस मेहमान से कहते हैं तेरी खराबी है, तेरी बर्बादी है, तो अल्लाह के बारे में बहुत कम इल्म रखता है, तो अल्लाह के बारे में बहुत कम इल्म रखता है। मोहतरम सामईन किराम, जरा गौर करें, इंसान का इल्म जब अल्लाह ताला के बारे में ना हो, ये एहसास खास तौर पर आज के माहौल में, आज के जमाने में, कि आदमी के हाथ में पूरी दुनिया होती है, हर किस्म की गंदगी और गलाजती और फहाशियां उसके हाथ में, उसके मोबाइल में होती हैं, अगर उसके दिल में ये ईमान ना हो कि अल्लाह देख रहा है, उसकी हरकत से वाकिफ है, जो वो टेप कर रहा है अपनी उंगलियों से, अल्लाह ताला उसको देख रहा है, उसके फरिश्ते नोट कर रहे हैं। अब जरा बताइए, अगर ये इल्म ना होगा तो क्या उसके दिल में किसी किस्म का खौफ होगा? क्या वो उस गुनाह से बच पाएगा? हरगिज़ नहीं। अल्लाह ताला की मारिफत, अल्लाह ताला का इल्म, उसकी अस्मा और सिफात का इल्म इतना अहम है कि तौहीद की बुनियादी बातें जानने के बाद हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि अल्लाह ताला के नाम के बारे में, उसके सिफात के बारे में जाने। इसीलिए अल्लामा इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो शख्स अल्लाह ताला के नाम, उसके सिफात और उसके अफ़ाल को पहचानेगा, ला महाला यकीनन उससे मोहब्बत करेगा। सुभान अल्लाह। आइए यहां इस मौजू के ताल्लुक से बहुत सारी निकात की बातें, अहम बातें मैं बताऊंगा और उम्मीद है कि आप हजरात इसको नोट करेंगे। जो शख्स अपने ईमान की और नेक अमल की इमारत को आसमान की बुलंदियों तक ले जाना चाहता है, उसके लिए जरूरी है कि उस इमारत की बुनियाद को मजबूत करे, क्योंकि जितना मजबूत उस इमारत का फाउंडेशन होगा, उसकी बुनियाद होगी, उतनी ही ज्यादा बुलंद वो इमारत हो सकती है। तो जितने
जो अमल हैं हमारे, मेरे बुजुर्गों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ये इमारत हैं, और उसका उसका जो असास और उसकी जो बुनियाद और फाउंडेशन है, ये ईमान है। जब ईमान मजबूत होगा तो इमारत भी मजबूत होगी और बुलंदी से बुलंदी तक वो इमारत पहुंच सकती है। अगर इमारत का कोई हिस्सा अगर गिर जाए, ऊपर का हिस्सा, तो उसको इंसान बना सकता है, लेकिन अगर फाउंडेशन और बुनियाद मजबूत ना हो तो ये इमारत बुलंद नहीं हो सकती और ये पूरी की पूरी इमारत गिर जाएगी। तो लिहाजा अल्लाह पर ईमान लाने वाला, अल्लाह ताला से कुर्बत हासिल करने वाला एक मोमिन बंदे की ये नियत होनी चाहिए, उसकी ये मकसूद होनी चाहिए, उसकी पूरी कोशिश होनी चाहिए कि उसकी बुनियाद, ईमान की बुनियाद उसकी मजबूत रहे। जाहिल उसके ऊपर की चीज पर गौर करता है, जबकि अल्लाह ताला की मारिफत और अल्लाह ताला के बारे में इल्म रखने वाला उसकी बुनियाद की तरफ तवज्जो देता है, कहीं उसकी बुनियाद मुतासिर ना हो जाए। कुरान में अल्लाह ताला सूरह तौबा आयत नंबर 109 में फरमाता है, अफमन असस बुनियानहु अला तक्वा मिन अल्लाह व रिदवान खैर अमन असस बुनियानहु अला शफा जुरफ हार फनहार बिही फी नार जहन्नम। या वो शख्स जिसने अपने घर की बुनियाद अल्लाह ताला की तकवा और अल्लाह ताला की खुशनौती पर रखी, वो ज्यादा बेहतर है, या जिसने अपने घर की बुनियाद को एक ऐसे गिरने वाले किनारे हिस्से में बुनियाद को रखा और उसके जरिए वो दोजख के गड्ढे में जाकर गिर गया, बिल्कुल एज में घर बनाता है जहां बिल्कुल किनारा हिस्सा है और उसके बाद बिल्कुल ही गड़ा ही गड़ा है जी, वहां अगर कोई बनाएगा तो क्या होगा, जाहिर सी बात है कि गिरेगा। तो लिहाजा अल्लाह ताला ने इस आयत के जरिए हमें ये बताया, और इस तरीके से सूरह इब्राहिम में भी कि अलम तर कैफ ज़रबल्लाहु मसलन कलिमतन तय्यिबतन कशजरतिन तय्यिबा असलुहा साबित वफरुहा फिस्समा। ला इलाहा इल्लल्लाह की अल्लाह ताला ने मिसाल दी, कैसी मिसाल, शजर तय्यिबा की, जिसकी बुनियाद बिल्कुल मजबूत है और उसकी शाखें आसमान में हैं और हर मौसम में वो फल दे रहा है, उसके नेक अमल, उसके अखलाक, उसके ईमान की वजह से जाहिर होते रहते। इंसान जिस तरीके से जितना मजबूत होगा जिस्मानी तौर पर, उतना ही वो ज्यादा से ज्यादा वजन को उठा पाएगा, और जितनी मुसीबतें और बीमारियां आएंगी उसकी कुव्वत दिफा की वजह से उन बीमारियों को दिफा कर पाएगा। इसी तरीके से इंसान अगर अपने ईमान को मजबूत करे और उसका ईमान बिल्कुल कवी हो, तो ऐसी सूरत में जी इंसान के पास कैसी कैसी मुसीबतें आ जाएं, उसके सामने टूट कर ये सारी मुसीबतें काफूर हो जाती हैं, खत्म हो जाती हैं, और इंसान का ईमान इन दुनिया की सारी मुसीबतों का मुकाबला करने के लिए काफी होता है। जैसा कि अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की जिंदगी में हम देखते हैं कैसे चैलेंजेस आ गए, लेकिन उनकी ईमान की कुव्वत, कल्ला इन्ना मईया रब्बी सयहदीन। मूसा अलैहिस्सलाम सामने समंदर है, पीछे फिरौन और उसकी फौज है, और इसराइल कह रहे हैं तुमने यहां हमें मुसीबत में डाल दिया है, हम तो अब खत्म होने वाले हैं। ईमान, मूसा अलैहिस्सलाम का वो कुव्वत ईमानी वहां जवाब देता है, हरगिज नहीं, मेरे साथ मेरा परवरदिगार है, जरूर वो मुझे सीधा रास्ता बताएगा। तो यहां पर अल्लाह ताला की मारिफत के बारे में जो ईमान का जो असास है, जो बुनियाद है, जानने के लिए दो चीजें जरूरत है। एक कि अल्लाह के बारे में उसके अहकाम, उसके अस्मा और उसके सिफात के बारे में सही मालूमात, सही मालूमात, अथेंटिक मालूमात, गलत मालूमात नहीं, जैसा कि बाज़ लोग कहते हैं अल्लाह ताला हर जगह है। अब्दुल्लाह मुबारक रहमतुल्लाह ने कहा कि क्या तुम्हारे पेट में भी है,
नऊज़ु बिल्लाह, यानी ये अकीदा कि अल्लाह ताला हर जगह है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये पूरी नऊज़ु बिल्लाह दुनिया में अल्लाह ताला मौजूद है, नऊज़ु बिल्लाह। जबकि अकीदा सही अकीदा ये है कि सातों आसमान के ऊपर वो अर्श पर मुस्तवी है। तो अल्लाह के बारे में, अल्लाह ताला की शरीयत और उसके अहकाम के बारे में सही मालूमात होने चाहिए, गलत मालूमात नहीं होने चाहिए। और ये सही मालूमात आपको वही की शक्ल में मिलेगी, कुरान और हदीस में आपको ये मालूमात मिलेंगी, लोगों की ख्यालात से नहीं, लोगों के जज्बात से नहीं। इसीलिए जो लोग वहदतुल वजूद के कायल हैं, हुलूल और इत्तेहाद के कायल हैं, नऊज़ु बिल्लाह, वो देखेंगे नऊज़ु बिल्लाह के वो लोग अल्लाह ताला के साथ मजाक उड़ाते हैं, अल्लाह के अहकाम और शरीयत का मजाक उड़ाते हैं, उनकी कोई परवाह नहीं है, अल्लाह ताला के अहकाम का मजाक उड़ाते हैं, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। लिहाजा अल्लाह के बारे में, अल्लाह के अहकाम के बारे में, उसके अस्मा और सिफात के बारे में सही इल्म की जरूरत है। दूसरी चीज ये कि अल्लाह के लिए और अल्लाह ताला की के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत के लिए हम बिल्कुल खालिस होकर, हर तरफ से मायल होकर अल्लाह के और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करें, और अल्लाह की खालिस इबादत और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत, इसी में इंसान की नजात है, इंसान की कामयाबी है। आइए एक और मसला मैं बताता हूँ इस मौजू की अहमियत के लिए। ये मौजू मुझे उम्मीद है कि आप हजरात इस प्रोग्राम के बाद अस्माए हुस्ना में गौर फिक्र करने, उलमा ने जो किताबें लिखी हैं उन किताबों में, उन किताबों का मुताला करने, और इस सिलसिले में जो लेक्चर्स हैं उनको सुनने, इंशाल्लाह आप हजरात गौर कोशिश करेंगे। क्यों? इसलिए कि हमें सही माने में अपने रब को पहचानना है, और जो शख्स अपने रब को नहीं पहचाना उसने अपने आप को नहीं पहचाना। अपने रब को अगर पहचानेंगे तो आपकी हकीकत क्या है पता चलेगी, आपके अंदर तकब्बुर नहीं होगा, गुरूर नहीं होगा, आपके अंदर जी अल्लाह ताला के ताल्लुक से जो अखलाक और आदाब होने चाहिए वो होंगे। कब? जब आप अल्लाह को पहचानेंगे। कुरान करीम में शायद ही कोई ऐसी आयत होगी जिसमें अल्लाह ताला के नाम, उसके नाम के असरात या उसके नाम के जो मकसूद हैं उसका जिक्र ना हो। कुरान करीम में आप देखेंगे सबसे ज्यादा अहकाम हलाल और हराम से बढ़कर, अनबिया के किस्सों से ज्यादा, जन्नत और दोजख के जिक्र से ज्यादा, सबसे ज्यादा जो चीज है वो अल्लाह ताला के नाम है, अल्लाह ताला की सिफात है। इसीलिए आप देखेंगे कुरान करीम की अक्सर आयतें अल्लाह ताला के नामों के साथ खत्म होती हैं। अलम तअलम अन्नल्लाह अला कुल्ली शयइन कदीर, क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह ताला हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। इन्नल्लाह काना समीअन बसीरा, बेशक अल्लाह ताला बड़ा सुनने वाला और बड़ा देखने वाला है। ये आयतें किस लिए खत्म हो रही हैं? कुरान करीम की आयतें अल्लाह ताला के नामों के साथ क्यों खत्म हो रही हैं? अल्लाह ताला तेरे ऊपर बड़ी कुदरत रखने वाला है। कुरान करीम में अल्लाह ताला औरतों के साथ सुलूक कैसे करना चाहिए इसका जिक्र करते हुए कहता है कि अगर औरतें तुम्हारे साथ अच्छा सुलूक करती हैं तो याद रखो, इन्नल्लाह कान अलियन कबीरा, बेशक अल्लाह ताला बड़ा बुलंद है और बहुत बड़ा है, तुम्हारे ऊपर ताकत रखता है, तुम्हें सजा देने पर कादिर है, तुम उनके साथ जुल्म मत करो। तो कुरान करीम, अल्लामा इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, कुरान करीम पूरे का पूरा कुरान करीम तौहीद पर मुश्तमिल है। क्या मतलब? या तो अल्लाह ताला के नाम का जिक्र है, क्या अल्लाह ताला के जो अहकाम है, शरीयत है, उसका जिक्र है, या उस शरीयत के मानने वालों के लिए आखिरत में क्या नेमतें हैं, जन्नत है, उसका जिक्र है, उसका इनकार करने वाले काफिरों के लिए क्या अजाब है उसका जिक्र है, या जिन लोगों ने जी पुराने जमाने में
जिन अंबिया को माना या नहीं माना, मोमिनों का और काफिरों का जिक्र है, उनके साथ क्या हुआ इसका जिक्र है। कुरान करीम का मरकजी मौजू जिस पर पूरे कुरान करीम की आयतें घूमती हैं वो तौहीद बारी ताला है, अल्लाह ताला की मारिफत है, अल्लाह की पहचान है और अल्लाह ताला की इबादत, और उसी की अकेले अल्लाह ताला की इबादत मकसूद है। लिहाजा कुरान करीम का सबसे अहम मौजू मरकजी मौजू तौहीद बारी ताला है। मोहतरम नाज़रीन किराम, अल्लाह ताला की मारिफत के बारे में ये गौर करने की बात है कि उसकी दो किस्में हैं। एक अल्लाह ताला की जात और सिफात की मारिफत, वो अल्लाह ताला की क्या सिफतें हैं, उसकी क्या शान है और अस्माए हुस्ना क्या दलालत करती है, ये इल्म। इसके बारे में अल्लामा इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह के बारे में, उसकी जात के बारे में, उसके अस्मा और सिफात के बारे में अगर ये इल्म दिल में जागुजी हो जाए, मजबूत हो जाए, तो लाजिमी तौर पर अल्लाह ताला की खशियत हासिल होती है। अल्लाह का खौफ इंसान के दिल में बैठता है, क्योंकि बंदा जानता है कि जरूर अल्लाह ताला उसकी इताअत और इबादत करने का नेक बदला देगा, सवाब देगा, और उसकी नाफरमानी पर उसको सजा देगा। जैसा कि कुरान में बहुत सारी उसकी निशानियां हैं और उसी तरीके से हम आंखों से देख रहे हैं। एक बड़े ताबी गुजरे हैं अबू हय्यान अत-तैमी, फरमाते हैं उलमा तीन किस्म के हैं। एक आलिमुन बिल्लाह लैसा आलिमुन बिअम्रिल्लाह, एक वो है जो अल्लाह ताला के बारे में इल्म रखता है लेकिन अल्लाह ताला की शरीयत उसके अहकाम के बारे में इल्म नहीं रखता। दूसरा है वालिमुन बिअम्रिल्लाह लैसा आलिमन बिल्लाह, दूसरा वो है जो अल्लाह ताला के अहकाम, उसके आर्डर, उसकी शरीयत का इल्म तो रखता है लेकिन अल्लाह के बारे में उसके पास इल्म नहीं है। तीसरा वो है आलिमन बिल्लाही व बि अम्रिल्लाह, जो अल्लाह के बारे में भी इल्म रखता है, उसकी जात और सिफात और अस्मा के बारे में इल्म रखता है और अल्लाह ताला के अहकाम के बारे में भी इल्म रखता है। तीन किस्म के लोग हो गए। कहा फल आलिमु बिल्लाही अल्लज़ी यख्शा अल्लाह वल आलिमु बि अम्रिल्लाही अल्लज़ी यारिफु अल हलाल वल हराम, हकीकत में आलिम वो है जो सबसे पहले अल्लाह ताला का इल्म रखता है, जिससे अल्लाह ताला से डरता है और अल्लाह ताला की शरीयत का भी इल्म रखता है। इसीलिए कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया इन्नमा यख्शा अल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, हकीकत में अल्लाह से डरने वाले उलमा होते हैं। उलमा का मतलब वो लोग जिनके पास अल्लाह का इल्म रहता है, अल्लाह ताला के बारे में वो जानते हैं, उसके दीन और उसके उसकी शरीयत की रोशनी में अल्लाह ताला के अस्मा और सिफात को पहचानते हैं और अल्लाह ताला का खौफ उनके दिलों में होता है। अल्लामा इमाम शाबी रहमतुल्लाह अलैह बड़े ताबी गुजरे हैं, उनसे एक शख्स ने कहा अय्युहल आलिम, कहा ऐ आलिम, तो उन्होंने कहा इन्नमल आलिमु मन यख्शा अल्लाह, आलिम तो हकीकत में वो है जो अल्लाह से डरता है। अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कफा बि खशयतिल्लाहि इल्मन व कफा बिल इख्तिरारि बिल्लाहि जहलन, आलिम होने के लिए ये काफी है कि आदमी के पास अल्लाह ताला की खशियत, अल्लाह का खौफ रहे, और अगर इंसान के पास वो इल्म ना हो तो वो जाहिल है। और उसके बाद दूसरा इल्म अल्लाह ताला के बारे में उसकी शरीयत का इल्म, उसकी शरीयत का इल्म, जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुछ लोग आए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत के बारे में पूछने लगे और आयशा रजी अल्लाह अन्हा का जवाब सुनकर उन्होंने समझा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत उनकी नज़र में बहुत ही मामूली नजर आई, तो एक ने कहा कि मैं शादी नहीं करूंगा, दूसरे ने कहा कि मैं रात भर नमाज पढ़ते रहूंगा, तीसरे ने कहा कि मैं दिन भर रोजा रखते रहूंगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब पता चला तो आपने लोगों को जमा किया और खुतबा दिया, कहा इन्नी लाअलमुहुम बिल्लाहि वअशद्दुहुम लहु खशिया,
बेशक मैं अल्लाह के बारे में तुम लोगों में सबसे ज्यादा जानने वाला हूं और सबसे ज्यादा अल्लाह ताला से डरने वाला हूं। तो यहां शरीयत का इल्म, अल्लाह ताला का इल्म एक तो होना चाहिए, ये बुनियाद है, और साथ उसके बाद शरीयत का इल्म कि अल्लाह ताला को खुश करने वाली चीज क्या है, अल्लाह ताला को नाराज करने वाली चीज क्या है। हमारे इस दर्स में जो हमारा मकसद है वो पहला मौजू है, पहली किस्म है कि अल्लाह ताला के नाम के बारे में। और यहाँ एक और बात बता दें कि अल्लाह ताला के अस्मा व सिफात की मारिफत दो किस्म की है। एक अल्लाह ताला के नामों को पहचानना, अल्लाह ताला की तौहीद, उसके अस्मा व सिफात पर ईमान लाना और सलफ के तरीके के मुताबिक उसको कबूल करना, और जो उसको कबूल नहीं करते हैं उन पर रद्द करना। क्योंकि हमारा अकीदा है कि कुरान और हदीस में अल्लाह ताला ने और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के बारे में जो कुछ कहा है उस पर हम माने के साथ ईमान लाते हैं, उसका जो माना है उस पर हम ईमान लाते हैं। अल्लाह ताला आसमान पर है, सातों आसमान पर है, कैसे है हम नहीं जानते, हम यही अकीदा रखते हैं कि अल्लाह ताला सबके सबसे ऊपर है। जी हाँ, अब लोग जो है क्या करते हैं, अपनी अकल के घोड़े दौड़ाकर उल्टे सीधे सवाल, जमीन घूमती है ना, हाँ चक्कर लगाती है, कब कैसे, ये सब बेकार सवाल। अल्लाह ताला ने कह दिया, अल्लाह ताला वो सबसे ऊपर है, हमारा ईमान है कि अल्लाह ताला सबसे ऊपर है, बस। अल्लाह ने फरमाया कुरान करीम में उसके हाथ हैं, हम ईमान रखते हैं उसके हाथ हैं, कैसे हैं हम नहीं जानते। क्यों? कुरान में अल्लाह ने कह दिया लैस कमिस्लिही शैउन वहु अस्समीउल बसीर, उसके जैसे कोई चीज नहीं और वो बड़ा सुनने वाला है और बड़ा देखने वाला है। तो अल्लाह ताला की जो भी सिफात कुरान और हदीस में आए हैं, जो अस्मा आए हैं, हम उन पर माना के समझने के साथ ईमान लाते हैं, लेकिन कैफियत तो कैसी है हम वो अल्लाह ताला के हवाले करते हैं, हमें नहीं मालूम। एक तो ये बात हुई अस्मा और सिफात के ताल्लुक से। दूसरा जो अहम मौजू है वो ये है कि अल्लाह ताला के इन अस्मा पर ईमान लाने का क्या तकाजा है, मोमिन की जिंदगी में उसके क्या असरात हैं, इन नामों को पहचान कर हमें क्या करना चाहिए, इसके बारे में जानना बहुत जरूरी है। और यही आज के दर्स का मकसद है। और इस दर्स को सही तरीके से पहचानने के लिए आइए इन निकात में हम गौर फिक्र करें। सबसे पहले मुसलमान, एक मोमिन का सबसे बड़ा मकसद क्या है और उस मकसद को हासिल करने का क्या तरीका है। एक मोमिन का सबसे बड़ा मकसद, उसका मतलूब, उसका मकसूद है कि अल्लाह ताला की खुश रजामंदी से वो जी उसको मिल जाए, नसीब हो जाए, अल्लाह की जन्नत उसको नसीब हो जाए, और ये कि जन्नत में अल्लाह ताला का दीदार नसीब हो, जो कि ऐसी नेमत है कि जन्नत से भी बड़ी अजीम नेमत। एक मोमिन की जिंदगी का यह मकसद होता है, लेकिन यह मकसद अल्लाह ताला की तौफीक के बगैर हासिल नहीं हो सकता। जब तक अल्लाह ताला अपने बंदे को उस पर ईमान लाने की तौफीक नहीं देगा, उसकी इताअत की तौफीक नहीं देगा, उसकी नाफरमानी से अल्लाह नहीं बचाएगा, जब तक ये तौफीक नहीं होगी ये मकसद हासिल नहीं होगा। और ये ईमान और ये नेक अमल जब तक उसके पास इल्म ना हो हासिल नहीं हो सकता, क्योंकि इल्म अमल से पहले है। इसीलिए अल्लाह ताला फरमाता है सबसे पहले फअलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, तुम जान लो, तुम ये सीख लो, तुम ये तुम्हारे पास ये इल्म होना चाहिए कि अल्लाह के सिवा माबूद बरहक कोई नहीं। इल्म का जिक्र करने के बाद अमल का जिक्र फरमाया अस्तगफिर लिज़म्बिक वलिलमुमिनीन वलमुमिनात, पहले कहा जान लो कि अल्लाह के सिवा माबूद बरहक कोई नहीं, फिर उसके बाद कहा कि मोमिनों के लिए, अपने लिए, अपने मोमिनों के लिए, मोमिनात के लिए तुम अल्लाह ताला से मगफरत मांगो। इसलिए अल्लाह ताला मूसा अलैहि सलाम से खिताब करते हुए जब मूसा अलैहि सलाम कोहे तूर पे बात करते हैं तो अल्लाह ताला ने कहा इन्ननी अनल्लाहु ला इलाहा इल्ला अना, सबसे पहले कहा ए मूसा मैं सब वो अल्लाह हूँ, मेरे सिवा माबूद बरहक कोई नहीं।
फिर कहा फअबुदनी वअकीमिस सलाता लिज़िक्री, मेरी इबादत करो और मेरी याद के लिए नमाज कायम करो। पहले इल्म का जिक्र फरमाया, फिर उसके बाद अमल का जिक्र किया। तो लिहाजा इल्म इंसान के पास जब होगा तो अल्लाह ताला की खशियत हासिल होगी, अल्लाह ताला की नाराजगी से दौड़ने की कोशिश करेगा। अगर इल्म ना होगा तो जैसा कि कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो लोग इल्म रखते हुए उस पर अमल नहीं करते हैं, उन गधे की मिसाल है जिस पर किताबों की जो है कठड़ी बंधी हुई होती है, बोझ है किताबों का लेकिन नहीं जानता कि क्या है उसके अंदर। एक और अहम नुक्ता मैं यहां बताता हूं कि अल्लाह ताला के अस्मा और सिफात को जानना कितना अहम है। अल्लाह ताला के बारे में उसके अस्मा को पहचानना, उसमें गौर व फिक्र करना, ये सारे उलूम में सबसे अहम इल्म है। दुनिया में जितने किस्म के नॉलेज हैं, जितने दुनिया में जितने किस्म के इल्म हैं, सारे उलूम में, शरीयत के सारे उलूम में भी तफसीर है, फिक्र है जी, हदीस है, क्या क्या चीजें, सब में सबसे अहम जो है अल्लाह ताला की मारिफत। क्यों? इसलिए कि अल्लाह ताला की मारिफत, अल्लाह को पहचानना, उसकी तौहीद, उसकी इबादत हर मुसलमान पर, हर इंसान पर सबसे पहला फर्ज है। ये सबसे पहला फर्ज है, ये सबसे पहला वाजिब उसके ऊपर, एक मोमिन पर, एक इंसान पर जो होता है कि वो अल्लाह को पहचाने। और आपको मालूम है किसी भी इल्म की अहमियत उतनी ही ज्यादा होती है जितना मालूम जिस चीज के बारे में पहचाना जाता है, जितना वो अहम होता है उतना ही उसका इल्म ज्यादा अहम होता है। क्या मतलब है इसका? यानी डॉक्टर है, बहुत सारे डॉक्टर हैं, कोई हड्डियों का डॉक्टर है, कोई दांतों का डॉक्टर है, कोई आंखों का डॉक्टर है, कोई दिल का डॉक्टर है, कोई दिमाग का डॉक्टर है, कोई पेट का डॉक्टर है, ये सब इल्म है। तिब के जो है बहुत सारे उलूम हैं। अब इन सारे उलूम में जो चीज इंसान में सबसे ज्यादा अहम है उसका इल्म उतना ही ज्यादा अहम है। यानी दिलों का जो डॉक्टर होता है उसकी हैसियत बहुत ज्यादा होती है, अहम होती है, क्योंकि हाथ और पैर के चले जाने से इंसान मरता नहीं है, इंसान आंखों के बगैर भी जिंदा रह जाता है, लेकिन दिल एक ऐसी चीज है जिसके रुक जाने से इंसान की जिंदगी खत्म हो जाती है। तो किसी भी चीज की अहमियत जितनी ज्यादा होती है उतना ही ज्यादा उसका इल्म भी होता है, उतना भी ज्यादा उसका इल्म भी अहम होता है। अब जरा बताइए अल्लाह ताला से बढ़कर अहम क्या चीज है? क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला सारे जहानों का परवरदिगार, सबका निजाम चलाने वाला, आसमान और जमीन को जो है बगैर किसी सहारे के चलाने वाला, कायम करने वाला सच्चा बादशाह, सारे सिफात जमाल और कमाल उसी के लिए है, हर किस्म के ऐब से पाक है, उसके बराबर कोई नहीं। तो बताइए कि कौन सी चीज दुनिया में उस अल्लाह ताला से, उस खालिक से बढ़कर अहम है? उससे बढ़कर कोई अहम नहीं। तो जितना उसकी जात अहम है उसके बारे में जानना भी उतना ही अहम है। एक और नुक्ता सुनिए कि इंसान की खुशी, उसकी कामयाबी दुनिया और आखिरत में, ये सुरखरोई, ये सारी चीजों का इल्म अगर उसका कोई राज है, उसका कोई सीक्रेट है, उसका खुलासा है, तो ये जो है अल्लाह ताला के नाम के बारे में, अल्लाह के पहचान के बारे में है। अल्लाह ताला को पहचान लेगा सही माने में, दुनिया और जिंदगी
दुनिया और आखिरत की जिंदगियां उसके लिए कामयाब हो गए जी, हर तरीके से वो कामयाब और बाबराज हो गया। और अगर अल्लाह के बारे में नहीं पहचाना, दुनिया की सारी सर्टिफिकेटें बेकार, दुनिया की सारी सर्टिफिकेटें बेकार। अगर अल्लाह ताला की जात के बारे में उसके पास इल्म नहीं है तो उसकी सारी सर्टिफिकेटें बेकार है, उसका सारा इल्म बेकार है, उसकी सारी मेहनत बेकार है। लिहाजा अल्लामा इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ला सआदत लिल अब्द वला सलाह लहुम वला नईम इल्ला बि अन यअरिफू रब्बहुम व यकूनु हुवा वहदहु गायत मतलूबिहिम व अत्तअरुफ इलैहि कुर्रत अयूनिहिम। बंदों के लिए, बंदों को खुशी उनकी कामयाबी और उनकी नेमतें कब मिलेंगी, कब होंगी, जब वो अपने रब को पहचानेंगे और उनकी जिंदगी का मकसद उनका रब हो जाए और अल्लाह की पहचान उनके आंखों की ठंडक का सबब बन जाए। और अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो जानवरों से भी बदतर हो जाते हैं, बल्कि जानवर उनसे बेहतर जिंदगी गुजारने वाले होते हैं, क्योंकि वो अपने रब को पहचानते हैं। और अंजाम के लिहाज से भी जानवरों का इनके मुकाबले में बेहतर होता है, क्योंकि जानवर तो दोजख को नहीं जाएंगे, ये दोजख को जाएंगे। इसी तरीके से अल्लाह ताला की जात और उसकी मारिफत, उसके असमा को पहचानने का फायदा यह है कि बंदा जितना अपने रब को पहचानेगा, उसके नामों से, उसकी सिफात से वाकिफ होगा, उतना ही उसको इबादत की तौफीक होगी, उसको अल्लाह की मोहब्बत मिलेगी, अल्लाह ताला की ताजीम मिलेगी। जितना बंदा अल्लाह के बारे में जानेगा, अल्लाह ताला की सिफात को पहचानेगा, उतना ही वो अल्लाह की इबादत करेगा, अल्लाह के सामने आजिजी का इजहार करेगा, क्योंकि अल्लाह ताला की अजमत से वाकिफ है। जो ये कायनात ही नहीं बल्कि बहुत सारे कायनात को पैदा करने वाला है, इतनी बड़ी अजीम जात, ये तो इंसान कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, उसकी हकीकत कुछ भी नहीं है। तो जितना ज्यादा अल्लाह के बारे में उसके पास इल्म होगा, उतना ही अल्लाह ताला की वो बंदगी करेगा, अल्लाह ताला की मोहब्बत उसके दिल में होगी, अल्लाह ताला की इज्जत करेगा, उसका एहतराम करेगा, उसकी ताजीम करेगा। ये बंदगी कहां जाती है? अल्लाह ताला के इल्म के, अल्लाह के बारे में पहचान, उसकी मारिफत से जाकर जो है जुड़ती है। इसी तरीके से अल्लाह ताला के बारे में अल्लाह की मारिफत, अल्लाह का इल्म जी, दुनिया में जितने इल्म है उसका खुलासा है। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के अलावा जितनी भी मालूमात हैं, या तो अल्लाह ताला के अहकाम हैं या उसके मखलूकात हैं। जैसा कि कुरान में अल्लाह ने फरमाया, अला लहुल खल्क वल अम्र, अल्लाह ही के लिए पैदा करना है, पैदा करने वाला भी वही है और शरीयत देने वाला, हुक्म देने वाला भी वही है। खल्क अम्र में पूरी कायनात जमा हो गए, सारी कायनात उसी की, वही मालिक, और इन कायनात का निजाम बनाने वाला, शरीयत बनाने वाला भी वही अल्लाह ताला। और खल्क अम्र जो अल्लाह ताला की सिफत है, उसके नेक नामों ही से निकलते हैं, उसके अस्मा का, उसके नामों का यह नतीजा है। यानी अल्लाह ताला की जितनी भी शरीयत है उसके नेक नामों का यह नतीजा है, उसके आसार है। जैसा कि मैंने पहले बताया कि अल्लाह ताला चूंकि खल्लाक है, बहुत पैदा करने वाला है, वो पैदा करते जा रहा है, वयखलुकु मा ला तालमून, और ऐसी चीजें पैदा करेगा जो तुम नहीं जानते हो जी। तो अल्लाह ताला का पैदा करना, सारी कायनात को पैदा करना, बनाना, और अहकाम जो अम्र है, जो आर्डर है, शरीयत, ये सब, या कदरी तकदीर का जो हुक्म है अल्लाह ताला का, कदरी व शरई, ये सारे आर्डर उसके अस्मा के नतीजे में है, उसके नामों के नतीजे में है। क्योंकि अल्लाह ताला
सारी सिफत नेक नाम कैसे मुत्तसिफ है, नेक सिफात से मुत्तसिफ है, इसलिए अल्लाह ताला ये सारे अहकाम दे रहा है और ये सारे मखलूकात को पैदा करता है। जैसा कि मैंने बताया कि मखलूकात पर, बंदों पर सबसे पहला फर्ज अल्लाह की मारिफत और उसकी इबादत है, और अल्लाह ताला जब कोई इंसान अल्लाह ताला को नहीं पहचाने, कि मिसाल के तौर पर अगर किसी से आप डील करना चाहते हैं तो क्या करते हैं, उसका नाम पहचानते हैं, कौन है, कैसा है, कहां से है, उसके छोटे बड़े मामलात के बारे में पहचानते हैं। तो अल्लाह जिसने पैदा किया हमें, जो हमें रिस्क दे रहा है, जिसकी रहमत की हम उम्मीद करते हैं, जिसकी नाराजगी से हम डरते हैं, ज्यादा फर्ज बनता है हमारा कि हम उसके बारे में पहचाने, उसके नाम के बारे में हम पहचाने। अल्लाह ताला के बारे में जितनी मारिफत होगी, बंदे का जितना ईमान होगा, उतना ही बंदे का ईमान मजबूत होगा, और जितना उसका ईमान, उसकी मारिफत कम होगी, उसका ईमान भी कम होगा। अल्लामा सादी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, अस्माए हुस्ना पर ईमान और उसके बारे में जो मारिफत है, तौहीद की सारी तीनों किस्मों पर शामिल है। तौहीद रुबूबियत कि अल्लाह ताला ही रब और परवरदिगार है, तौहीद उलूहियत कि अल्लाह ताला ही इबादत का मुस्तहिक है, तौहीद अस्मा व सिफात कि अल्लाह ताला अस्मा व सिफात सारे उसके वो एकता है उन सिफात में, उन नामों में, उसके मुताबिक कोई नहीं। तो तौहीद की ये तीनों किस्में ईमान की रूह हैं, ईमान की असल हैं, और जितना ज्यादा बंदा इन चीजों को पहचानेगा, उतना ही उसका ईमान बढ़ेगा, उसका ईमान मजबूत होगा। और अगर ईमान, उसकी मारिफत अल्लाह ताला के बारे में कम होगी, तो उसका ईमान भी कम हो जाएगा। और फरमाते हैं कि इसके बारे में सबसे करीब रास्ता ये है कि अल्लाह ताला के अस्मा और सिफात जो कुरान में आए हैं, उनमें गौर फिक्र करें, उनमें तदब्बुर करें। और मेरे सामईन किराम, अल्लाह ताला जब अपने बंदे पर रहम करना चाहता है, एहसान करना चाहता है, उसको इज्जत देना चाहता है, तो अल्लाह ताला उसके दिल को, उसकी सिफात और अस्मा को कबूल करने के लिए उसके दिल को तैयार कर देता है। वो अपने दिल से अल्लाह ताला की हर बात को कबूल करने लगता है जी। तो जब बंदा अगर अल्लाह ताला का कोई नाम सुनता है, उसकी कोई सिफत सुनता है, तो उस नाम को, उस सिफत को अपनी जरूरत समझकर, जैसा एक मोहताज किसी चीज का मोहताज हो तो वो अपनी जरूरत पाता है तो जिस तरीके से फौरन उसको लपक लेता है, या अगर बीमार हो और उसको सही इलाज मिल जाए तो फौरन शिफा समझकर उसको अपनाता है, बिल्कुल उसी तरीके से वो बंदा खुश हो जाता है अल्लाह की इन नामों से, अल्लाह की इन सिफात से खुश हो जाता है और फौरन उससे फायदा उठाता है। उसकी मारिफत से, अल्लाह ताला की मारिफत से वो अपने आप को ताकत बख्शता है, उसके नफ्स को सुकून मिलता है, उसके दिल को राहत मिलती है, और अल्लाह ताला की मारिफत और उसकी मोहब्बत में जी वो तदब्बुर के जरिए अल्लाह से खुर्बत हासिल करता है, क्योंकि उसको मालूम है कि जितना ज्यादा अल्लाह ताला के बारे में पहचानेगा, उतना ही अल्लाह ताला से उसकी मोहब्बत बढ़ेगी, और अल्लाह ताला से बढ़कर जिसके सारे के सारे नाम नेक हैं और सारे के सारे नाम बुलंद नाम हैं, जो है कोई नहीं है, लिहाजा वो अल्लाह ताला के नाम और सिफात से मुस्तफीद होगा। आइए रूह की गिजा, रूह की सबसे ज्यादा सख्त जरूरत अगर किसी चीज की है तो अपने खालिक की पहचान की जरूरत है, अपने खालिक से मोहब्बत, उसका जिक्र, उससे तकर्रुब हासिल करना, ये सबसे ज्यादा एक रूह की जरूरत है। इंसान जिस्म, अपना जिस्म आमतौर पर हम क्या कर रहे हैं आज, अपने जिस्म की तरफ तवज्जो दे रहे हैं, देखते हैं कि हमारा वजन कम हो गया कि ज्यादा हो गया जी। रूह की तरफ, अपने नफ्स की तरफ तो हम तवज्जो नहीं देते, हम अपने नफ्स की तरफ तवज्जो नहीं देते, जबकि रूह ही है इंसान की जो जिस्म को उठाता है, रूह जो है इंसान की जिस्म को उठाता है, जिस्म इंसान के रूह को नहीं उठाता। इसीलिए जब इंसान, जब रूह निकल जाती है
तो कहते हैं ये फला साहब की लाश है, उसकी रूह चली गई जी, उसकी लाश है। धड़ल्ले से इंसान गिर जाता है, रूह जब निकल जाती है तो ये जिस्म जो है धड़ल्ले से गिर जाता है। नाज़रीन किराम, रूह इंसान के जिस्म से बहुत ही कहीं ज्यादा अहम है, और ये रूह की ग़िज़ा क्या है कि अपने रब की पहचान और अपने रब की मारिफत और अपने रब से मोहब्बत और उससे क़ुर्बत हासिल करना। और इसी तरीके से पाक जिंदगी, नफा बख्श जिंदगी, आंखों की ठंडक और दिल में सुकून, ये सब कुछ अल्लाह ताला की मारिफत, अल्लाह ताला से मोहब्बत, सबसे पहला महबूब उस अल्लाह ताला से मोहब्बत करने में है। इंसान अगर अल्लाह के अलावा अपने दिल को किसी और के हवाले करता है, अल्लामा इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जरूर वो उस पर पछताएगा। जो शख्स अपने दिल को अल्लाह के अलावा किसी और को अगर देगा तो जरूर अल्लाह ताला उसके उसी चीज को जी जिससे ये मोहब्बत कर रहा था अल्लाह ताला के अलावा, उस चीज को उसके अजाब का सबब देगा, उसके जरिए उसको अजाब देगा। नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। लिहाजा दिल शेख, आपकी आवाज कट रही है। सुकून मिलता है दिलों से राह। आपकी आवाज नहीं आ रही, आई गेस इंटरनेट का इशू है थोड़ा सा आपके पास। शेख ज्वाइन करने की कोशिश कर रहे हैं, आप सब साथ में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। नाज़रीन इकराम, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। माफी चाहता हूँ, ये डिस्कनेक्ट होने की वजह से किसी टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से हुआ है। मैं अभी एक 5 मिनट में अपने मौजू को खत्म कर रहा हूँ। जो शख्स अल्लाह के बारे में इल्म रखता है, अल्लाह ताला की सिफात के जरिए वो पहचानता है कि उसकी शरीयत क्या होगी, उसके अफाल क्या होंगे, उसकी सिफात के जरिए पहचानता है। क्यों? क्योंकि उसके जो भी अहकाम हैं, उसके जो भी अफाल हैं, उसके नेक मुताबिक होते हैं, उसके नेक नाम के मुताबिक होते हैं। और उसी तरीके से यहाँ ये बात याद रखने की जरूरत है कि अल्लाह ताला की जितनी सिफतें हैं, हर एक सिफत का तकाजा, हर एक सिफत का तकाजा एक खास इबादत है। हर एक सिफत का तकाजा, यानी हर एक सिफत किसी न किसी इबादत का तकाजा करती है।
یعنی اللہ تعالیٰ رحمان ہے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت پر یقین کریں, اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید رکھیں اور بندوں کے ساتھ بھی رحمت کا معاملہ کریں. اللہ تعالیٰ جی کریم ہے, سخی ہے, داتا ہے, بڑا دینے والا ہے. اس کا تقاضا یہ ہے, اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم بھی بندوں کے ساتھ ایسا معاملہ کریں. اللہ تعالیٰ بصیر ہے, دیکھ رہا ہے, سن رہا ہے. تو یہ صفت جب ہم جانتے ہیں تو اس کی بندگی کا حق یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے ڈر کر زندگی گزاریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے. اس طریقے سے آپ دیکھیں گے بندگی کی جتنی قسمیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے اسماء اور صفات کے تقاضوں سے جڑتے ہیں. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ بتاتے ہیں, لکل صفۃ عبودیۃ خاصۃ ہی من موجباتہا ومقتضیاتہا. اللہ کے ہر نام اور ہر صفت اس کے ساتھ اس کا تقاضا, اس کے خاص عبادت کا تقاضا ہوتا ہے, اس کے خاص عبادت کے جی تقاضے ہوتے ہیں. ہمارا فرض بنتا ہے کہ اس کے نام کے حساب سے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے. تو اللہ تعالیٰ کے سارے ناموں کو رکھ کر ان کے تقاضوں کے مطابق جو بندگی کرے گا اللہ تعالیٰ کی, صحیح معنی میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنے والا ہوگا. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کے ناموں کے ذریعے اللہ کی عبادت کرنا دلوں کی سلامتی کا ذریعہ ہے. اس کی وجہ سے دل پاک ہوتے ہیں, اخلاق بڑے اچھے ہوتے ہیں اور برے اور غلط عادتوں سے انسان بچتا ہے. انسان کے پاس اللہ تعالیٰ کے بارے میں جتنی سخت, جتنی زبردست معرفت ہوگی, جتنا زیادہ مضبوط علم ہوگا, اتنا ہی وہ دنیا کے مشکلات کا سامنا کر پائے گا, ان چیلنجوں کا مقابلہ کر پائے گا. اللہ تعالیٰ کے ناموں کو پہچاننا, غور و فکر کرنا, سمجھنا اللہ تعالیٰ کی محبت تک جانے کا ایک ذریعہ ہے. اس کے ذریعے انسان اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے لگتا ہے, اللہ تعالیٰ بندے سے محبت کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کی معرفت, اللہ کے نام کی معرفت, اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی کتاب قرآن کریم کو سمجھنے میں مدد ملتی ہے. آپ دیکھیں گے قرآن کریم کی آیتوں میں اگر غور و فکر کریں تو آپ دیکھیں گے کہ اللہ یہ قرآن کریم یا اللہ کا کلام آپ کو ایک ایسے بادشاہ کا تعارف دے گا, ایک ایسے بادشاہ, ایسے زبردست طاقت والے بادشاہ کو آپ کے سامنے دکھائے گا جو ساتوں آسمانوں کے اوپر عرش پر ہے اور وہیں سے پورے کائنات کا نظام چلا رہا ہے, پورے بندوں کا نظام چلا رہا ہے, رسولوں کو بھیج رہا ہے, حکم دے رہا ہے, کتابوں کو نازل کر رہا ہے, ناراض ہو رہا ہے, راضی ہو رہا ہے, خوش ہو رہا ہے, بدلہ دے رہا ہے, سزا دے رہا ہے, دے رہا ہے, روک رہا ہے, عزت دے رہا ہے, ذلت دے رہا ہے, اونچا کرتا ہے, نیچے کرتا ہے جی, اور ساتوں آسمان کے اوپر رہ کر ہر ایک سیکرٹ, ہر باطن اور چھپی ہوئی چیز کو جانتا ہے. فعال لما یرید, جو چاہے وہ کرتا ہے, ظاہر و باطن کو جانتا ہے اور ہر صفت کمال اور جمال سے وہ متصف ہے. ایک پتا بھی اس کی اجازت کے بغیر ہل نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ کے ناموں کا علم رکھنا انسان کو سکھاتا ہے کہ اللہ کے ساتھ کیسے ادب سے پیش آئے, اللہ کے ساتھ کیسے حیا کرے. یہ کب ملے گا؟ جب انسان اللہ تعالیٰ کے ناموں کے بارے میں پہچانے گا. یہاں علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کفر کے چار ارکان ہیں, کفر کے چار پلرز ہیں, تکبر, حسد, غصہ اور شہوت. یہ چار ہیں اور یہ چاروں کے چار چیزیں اپنے رب سے نادانی کی وجہ سے, اپنے رب سے, اپنے رب کے بارے میں نہ پہچاننے کی وجہ سے ہوتے, جہالت کی وجہ سے ہیں. کیونکہ اگر اپنے رب کو پہچانے گا کہ اس کا پروردگار ہر قسم کے صفات کمال اور جلال سے وہ متصف ہے تو اپنے آپ میں محسوس کرے گا کہ اس کی کمزوریاں کیا کیا ہیں, وہ کیسا انسان ہے. کبھی اس کو غصہ نہیں آئے گا, حسد نہیں کرے گا اور اپنی شہوت کو حلال میں روک کر رکھے گا, کنٹرول کرے گا. یہ سب اس وجہ سے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں پہچانتا نہیں.
जिसने अल्लाह और उसके रसूल को नहीं पहचाना उसने किसी को नहीं पहचाना, और सारे खैर से वो महरूम हो गया। इंसान के दिल की जिंदगी अल्लाह ताला की मारिफत से है, उसकी मोहब्बत और उसकी इबादत से है, वरना जो है उसका दिल मुर्दा है गरचे कि वो दुनिया के लोगों के सामने वो फिरता रहे। ये इल्म इतनी सारी अहमियत के बावजूद अफसोस की बात यह है कि आज इल्मी हलकों में भी इसका फुकदान है। लिहाजा हमें जरूरत है इस बात की कि इसकी तरफ हम तवज्जो दें, क्योंकि दिल की इबादत आजा की इबादत से बढ़कर है। दिल की जो इबादत है इंसान की जो आजा है उनसे कहीं ज्यादा है, और ये कब नसीब होगा? जब हम अल्लाह ताला के बारे में, उसके अस्मा और सिफात के बारे में गौर व फिक्र करें। मोहतरम सामीन किराम, इस प्रोग्राम के आखिर में हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उसके अस्माए हुस्ना के जरिए हमारे गुनाहों को माफ फरमाए। अल्लाह ताला अपने फजल व करम से हमें उसके नेक बंदों में शामिल फरमाए जिनको उसका ये इल्म अता फरमाता है, यकीन अता फरमाता है और तौफीक अता फरमाता है, और अल्लाह ताला हम सबको क़यामत के दिन अपने दाएं हाथ में अपने नाम आमाल को पाने वालों में अल्लाह ताला शुमार फरमाए, जन्नत में उसका दीदार पाने वाला नसीब ऐसे नसीब खुश नसीब लोगों में हमारा शुमार फरमाए, और हमारी इस मजलिस को अल्लाह ताला कबूल फरमाए। आमीन अरहमर रहीमीन। मैं दोबारा मरकज़ सलामा के जिम्मेदारों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि एक ज़रीन मौका उन्होंने नियत फरमाया, और आप तमाम सामीन किराम का कि रात देर होते हुए भी आप लोगों ने इसको सुना। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला की खुशी आमीन अरहमर रहीमीन। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु व सल्लम अला नबीना मुहम्मद। जज़ाकअल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।